हेलो गाइस, स्वागत है मेरे ब्लॉग्स में। मैं ब्लूटूथ से करवाने जा रहा हूँ, कुछ सामान सिलवाने जा रहा हूँ। तो चलते अपने इनटॉक में और ब्लूटूथ से करवाना यार। ब्लूटूथ के तार टूट छूट गए हैं। गाइस यहाँ पे जाम मिल चुका है हमें। यहाँ से निकलते हैं हम लोग। रेलवे स्टेशन पे मैं आपको डिटेल देता रहूँगा बीच बीच में। ये मेरा पहला व्यू है, ब्लॉग है। देखते हैं गाइस कैसी ट्रेन जाती है नहीं जाती। जिस काम से निकले सस्ते मिल पड़ जाते हैं। सब्जियाँ बहुत सस्ती मिलती हैं यहाँ पे मंडी में। और लक्ष्मण की साइड में रहते हैं तो गलते हैं, ये पढ़ना होगा आप लोगों ने। तो यहाँ पे सब्जियाँ बहुत सस्ती मिलती हैं, लेना तो मिलता है कभी लेना सही कर पा रहेंगे। हमारा चल तो काम तो कर रहा है पर आवाज़ आ नहीं रही, इसके वायर खींच हैं तो थोड़ा हटा के वक्त लगेगा सही हो जाएगा। चलते आगे वह पहुँचने वाले गाइस अपना मेन रोड पे निकल आए और चलते हैं 20 की स्पीड में। बात नहीं है और देखता हूँ जो नॉलेज जो वो तार छुट जाते हैं से वायरिंग हट जाती है स्पीकर से, एयरपोर्ट्स होते हैं, एयरबड्स होते हैं, बस खराब हो जाते हैं। तो वही